गंजेई सह कब्सीर जबत बौद्ध जिला मनमुंडा थाना पुलिस मनोहरपुर अंचल में पेट्रोलिंग करुवा बेले 2 जन को गिरफ्त कर अजित कुमार नंद और श्रीधर मिश्र को गिरफ्त कर पुलिस तेरे गोटे मोटरसाइकेल 33 केजी 280 ग्राम गंजेई जबत कर टैबलेट सह कब्सीर जबत कर गंजेई टैबलेट कब्सीर परिवहन कर लाइसेंस और कागजपत्र मागिबारु देखाई पार नथिले।